हेलो वेलकम बैक यू माफिया बैक अगेन। सो आज हम लोग एक चैलेंज करने वाला है। जो भी एक क्यूब, ये वाला क्यूब बस सिंपल सा ये सॉल्व कर देगा, उसे हम देंगे 64 करोड़। इस बैग में है। चलो लेट्स गो। सो लेट्स गो। हेलो आई एम क्यूब माफिया। ओके। पर्सन है। शिल्पा। ओके सो अगर आपने ये क्यूब सॉल्व कर दिया हाँ। तो ये बैग में जितने भी पैसे हैं ये आपका हो जाएगा। कितने पैसे हैं बैग में? मैं पैसे वो पहले मैं नहीं बताऊंगा, बाद में बताऊंगा। अगर सॉल्व कर दिया ये क्यूब? हाँ। ये मुझसे नहीं हो पाएगा। अच्छा ठीक है। सो ओके टाटा बाय बाय। ओके बाय। बाद में मिलते हैं। ओके लेट्स गो टू द अनदर पर्सन। अनदर वन। हे कैन यू सॉल्व दिस? व्हाट्स दैट? क्या ही नहीं है। चलो नेक्स्ट के पास चलते हैं। हेलो हाय। हाय। आई एम क्यूब माफिया। आई एम निखिल। ओके सो अगर तुमने ये क्यूब सॉल्व कर दिया तो ये इस बैग में जितने भी पैसा है ये तुम्हारा हो जाएगा। ओके तुम ट्राई करोगे? ओके। ओके ट्राई इट। ओके हो गया। हो गया। अरे ये तुम जीत चुके 64 करोड़। बैग इज गोइंग टू बी क्रेजी क्रेजी। सामने आओ सामने। बैग ओपन करो। क्या है? देखो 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 64। ये तो एक बॉक्स है। ओके इसके अंदर देखो। इसको ऐसे हाँ ओपन करो। ये तो 100 रुपया है। 100 रुपये? अच्छा रुको मैं तुमको समझा देता हूँ। ठीक है ये 100 रुपया मतलब 64 करोड़ बॉलीवार जो वेनेजुएला करेंसी है उसके मतलब से 64 करोड़। ठीक है तो ये 100 रुपया तुम जीत चुके हो। रखो। हाँ, ये दिन मैं बहुत खुश हूँ। ओके टाटा बाय बाय। थैंक यू। पूरा वीडियो देखा प्रैंक। अगर रूबिक्स क्यूब सॉल्व कर दिया तो 64 करोड़। तो ये पूरा वीडियो स्क्रिप्टेड था, लेकिन मैं एक आप लोगों को सच बताना चाहता हूँ कि ये जो 100 रुपया दिया वो मैंने सच में दिया। ठीक है लेकिन वीडियो पूरा स्क्रिप्टेड था। ओके सो आप लोगों के साथ क्या इतना ईमानदारी से बात कर रहे हैं तो इसके लिए तो सब्सक्राइब मार दो और लाइक भी ठोक दो। ओके टाटा बाय सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।